हाई वोल्टेज तार पर बैठी चिड़िया को क्यों नहीं लगता है करंट? देखा होगा नजारा, पर नहीं जानते होंगे इसकी वजह। चिड़िया का पूरा समूह तार पर बैठकर ध्यान लगाए रहता है, लेकिन उनमें से किसी को आपने करंट से मरते हुए नहीं देखा होगा। ये वही तार होते हैं जिसके जरिए घरों तक लाइट पहुंचती है। घरों में मौजूद अर्थिंग वायर के जरिए एक सर्किट पूरा हो जाने से घर के बल्ब और पंखे आज चलते हैं, लेकिन जब चिड़िया हवा में लटके हुए तार पर बैठती है तब उसे करंट नहीं लगता। चलिए जानते हैं इसके पीछे की क्या है वजह। इस बात को पूरी तरह से समझने के लिए आपको बिजली के प्रभाव का नियम जानना होगा। बिजली तार के माध्यम से एक दूसरे मीडियम में प्रवाहित होती है। बिजली उस रास्ते से अच्छे से प्रवाहित होती है जहाँ उसे अवरोध नहीं मिलता। ऐसे में बिजली के प्रभाव को अच्छे से फ्लो कराने के लिए तांबे का इस्तेमाल किया जाता है। कहा जाता है कि चिड़िया के शरीर में ऐसी कोशिकाएं और ऊतक होते हैं जो तांबे के तार में प्रतिरोध पैदा करते हैं और बिजली के प्रभाव को प्रभावित करते हैं। ये बात तो आपने देख ली है कि चिड़िया के शरीर पर तार का करंट असर नहीं कर रहा है। अब एक महत्वपूर्ण बात यह भी है कि अगर चिड़िया तार के साथ ही जमीन के संपर्क में आ जाए तो अर्थिंग सर्किट कंप्लीट हो जाएगा और चिड़िया को करंट लग जाएगा। इंसान के साथ भी ऐसा ही होता है। इंसान की बॉडी जब जमीन के संपर्क में होती है तभी उसे करंट लगता है। ऐसा अर्थिंग सर्किट कंप्लीट होने की वजह से ही होता है।